क्या रशिया चुपके से Su-57 फाइटर जेट्स जमा कर रहा है? सच्चाई तो होश उड़ा देने वाली है। रशिया का Su-57, उनका कटिंग एज स्टेल्थ फाइटर, सबका ध्यान खींच रहा है जब से ये 2020 में सर्विस में आया है। 2022 में उनके पास सिर्फ 6 ये वाले बैड बॉयज थे, और अब 2024 के एंड तक देखो तो ये नंबर बढ़कर 42 हो गया। अप्रैल 2025 तक रशिया के पास 44 Su-57S हैं, और उनका प्लान है कि 2027 तक ये 76 हो जाएं। और तो और उन्होंने अभी Su-57M1 भी अनवेल किया है, जिसमें AI और अपग्रेडेड इंजन्स लगे हुए हैं। लेकिन ASL बात यह है, क्या ये जो इतनी तेजी से बिल्डअप हो रहा है, इससे दुनिया का पावर बैलेंस बिगड़ जाएगा? आपको क्या लगता है?